सो हेलो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं गैलेक्सी Z Flip 3 के बारे में। और शेयर किया है मैंने इसी फोल्डिंग स्मार्टफोन का एक फर्स्ट लुक वाला अनबॉक्सिंग। मैंने आपके लिए इस गैलेक्सी Z Flip 3 की सारे प्राइस रेट और इंडिया में क्या क्या इसकी प्राइसिंग रेट चल रही है सारे डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स दिया है, तो आप उसे एक बार चेकआउट कर लेना। ऑफलाइन बाई करना चाहते तो उस शॉप की डिटेल्स भी दी है, तो आप एक बार चेकआउट ज़रूर करना डिस्क्रिप्शन। और भी कुछ जानकारी के लिए वीडियो पे कमेंट करें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। चैनल पे नए हो तो और भी ऐसे ही अनबॉक्सिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए बात करते हैं गैलेक्सी Z Flip 3 के बारे में। यहाँ पे हमें 6.7 का फुल HD प्लस डायनामिक एमोलेड 2x डिस्प्ले देखने मिल जाता है। और यहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन 888 का प्रोसेसर देखने मिल जाएगा, जो कि 8GB रैम और 128GB स्टोरेज में अवेलेबल है। स्टोरेज वेरिएंट की बात करें तो यहाँ पे हमें 128GB/256GB इंटरनल स्टोरेज देखने मिल जाएगा गैलेक्सी Z Flip 3 में। गैलेक्सी Z Flip 3 में हमें डुअल रियर कैमरा मिल जाता है, जो कि 12 मेगापिक्सल का मेन कैमरा प्लस 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा साथ में देखने मिल जाएगा। 10 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, जहाँ पे गैलेक्सी Z Flip 3 में हमें 3300 mAh की बैटरी देखने मिल जाएगी। यहाँ पे मैंने आपके लिए डिस्क्रिप्शन में कुछ टेक्नोलॉजी और सरप्राइज़ रखा है, तो ज़रूर देखिए। अब हम बात करेंगे गैलेक्सी Z Flip 3 की नॉर्मल से कुछ बातें जो कि सेटिंग्स और स्मार्ट फीचर्स में देखने मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को देखते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आप लोग देख रहे हैं गैलेक्सी Z Flip 3 में हमें मोर ऑप्शन में क्या क्या देखने मिल जाएगा। यहाँ पे सिंगल फ़ोटो है, फिर पोर्ट्रेट ऑप्शन है, फिर अदर ऑप्शन है, जो कि फ़ोटो में हम देखेंगे ये कितना मैक्सिमम जूम होता है। ये है सैमसंग गैलेक्सी का कुछ ज़्यादा स्पेशल ऑप्शन, जो कि जूम ज़्यादा करता है और कम करता है। ये रहा हमारा मैक्सिमम जूम ऑफ सैमसंग गैलेक्सी Z Flip 3। तो इसमें हमें टोटल जूम जो मिल जाएगा वो है 10x, जैसा कि आप सब देख रहे हैं। लेकिन मैं आपको एक बार फिर दिखा देता हूँ टर्न करके। और ये रहा। अब हम बात करेंगे इसके बैकग्राउंड के बारे में, जैसा कि आप सब लुक देख रहे होंगे। और ये रहा नॉर्मल एक। अब मैं इसमें पीछे आपको दिखा दूँ कि क्या इसके स्क्रीन का राज है। यहाँ पे हमने वॉलपेपर देखा और ये मैं हूँ, जैसा कि आप सब देख सकते हो। और इसकी जो फ़ोटो की क्लियरिटी है ना, कसम से क्या बवाल फ़ोटो निकालता है, यानी कि एकदम ख़तरनाक। तो जैसे कि क्लियरिटी देख सकते हैं, इसको हम लोग बोल सकते हैं 360 डिग्री कैमरा, ऐसा मेरे को लग रहा है, फीलिंग आ रही है वो वाली। बट फिर भी एक बार आप लोग देख लीजिए कितना क्लियर आ रहा है। आप अपने आँख से देखेंगे तो और बिलीव होगा, तो इसीलिए मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। और ये रहा वॉलपेपर सेटिंग, जैसा कि मैं आप सबको दिखा देना चाहता हूँ कि कैसे काम करता है, कैसे वर्क करता है। यहाँ पे आपको सारे मैसेज मिल जाएंगे स्क्रीन पे जो भी आ रहेंगे, जैसे कि नोटिफिकेशंस किसी भी चीज़ का, और वॉलपेपर टाइम सब देखने मिल जाएगा। तो है ये इंटरेस्टिंग फ़ोन, बट महंगा भी उतना ही है जितना कि एक्सपेंसिव है, 1 लाख के प्लस, जैसा कि आप सब जानते ही है। और इधर हमें वीडियो का ऑप्शन भी मिल जाएगा कैमरा में, जैसे कि मैंने आपसे बात किया था। और जूम का भी ऑप्शन उसी में मिल जाएगा, मैंने ट्राई किया था। बट अब हम वीडियो को रिकॉर्ड करके देखते। वीडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गया और मैंने इसे हटा दिया। अब हम नॉर्मल एक बात करेंगे। यहाँ पे हमें 12 मेगापिक्सल का कैमरा दो पीछे मिल जाता है, एक मेन और एक अल्ट्रा वाइड। तो ये था गैलेक्सी Z Flip 3G का अनबॉक्सिंग। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर जरूर करना और चैनल पे